सेटिंग्स देख सकते हो 5K 60 FPS मेगा वाला व्यू है। एंड ये मेरी पर्सनल सेटिंग है, तो इसमें बाइक का मार्क आ रहा है, ये तुम भी कर सकते हो। तो अभी कैमरा लगा हुआ है विंडशील्ड पे। फटाफट निकलते हैं यहाँ से और चलते हैं टूवर्ड द सिटी, क्योंकि मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहा है और कभी भी बारिश हो सकती है।
ऐसे चल रहा है, ऐसे भाई तो इसमें तो है ही है, एक्शन में तो दिक्कत है ही है। मेरे पास इससे पहले एक्शन नहीं था। तो अब ये कैमरा लगा हुआ है विंडशील्ड पे और ये जो पूरा शॉट दिखाया, पूरा राइड दिखाया फ्रॉम द बिगनिंग आज सुबह से, ये सारा का सारा राइड जो है यहाँ पे है। अभी मैं फ़ोन निकाल के दिखा देता हूँ कि मैंने कहाँ पे माउंट किया। सो यू कैन ऑल्सो ट्राई अगर माउंट करना हो। बढ़िया लोकेशन है यहाँ माउंट करने के लिए। बस ये ध्यान रखना कि ज़्यादा तेज़ हवा है या तुम्हारा माउंट अगर स्ट्रॉन्ग नहीं हुआ तो ये कैमरा जो है ये उड़ता हुआ तुम्हारे ऊपर आएगा और कैमरा बेसिकली ख़त्म ही हो जाएगा। सो आई शो यू हाउ आई हैव माउंटेड। और सेटिंग्स देख सकते हो 5K 60 FPS मेगा वाला व्यू है। एंड ये मेरी पर्सनल सेटिंग है तो इसमें बाइक का मार्क आ रहा है, ये तुम भी कर सकते हो।